वाहिगुरु साहिब जी, श्री नानक अंगद गुरु अमरदास पद बंद, रामदास अर्जन गुरु बर श्री हर गोबिंद, हर राय हर कृष्ण गुर तेग बहादुर चंद, दसवें गोबिंद सिंह गुरु नमो चरण अरबिंद, जिसमें अमृत ज्ञान है माणिक भगत वैराग, श्री गुरु ग्रंथ साहिब उदद बंदों कर अनुराग, एकंकारा सतगुरु ते प्रसाद सच होए, वाहे गुरु जी की फतेह, विघ्न विनाशन सोए, वाहे गुरु जी की फतेह, विघ्न विनाशन सोए, वाहे गुरु साहिब जी। सत आनंदपुर कौ गाई पहुँचे प्रभ आई, सुन सुन सबके आनंद और बज उठी बधाई। सोद आनंदपुर कौ गई, वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह। जुगो जुग अटल दसां पातशाहियां दे आत्म स्वरूप जी दान दे दाते भगत वच्छल, धन धन साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज सच्चे पातशाह जी दे पवित्र चरणा कमलां विखे सुभाए मान परम सन्मान योग गुरु रूप गुरु सवारे खालसा साध संगत जीओ। सतगुरु जी ने बड़ी कृपा करके सानू गरीबां नू निमाणे कलजुगी जीवां नू अपने महान पवित्र विशेष कर गुरद्वारा शहीदगंज साहिब अनोखे अमर शहीद धन धन बाबा दीप सिंह साहिब जी दे पावन पवित्र शहीदी अस्थाना विखे सतसंगत विच जुड़न दा नाम बाणी दे प्रवाह विच लग के सेवा सिमरन दे मार्ग दे राही अपनियां बख्शिशां अपनियां मेहरामतां तक रसाई बख्शिश कीती है। सानू गरीबां नू जिते दुनियावी संसारक सुखां दी भुख है ते सतगुरु साड़ी हर तरह की भुख पूरी भी करते हैं, जैसी भूख तैसी का पूरक। कोई सतगुरां दे दर तो आके माया दियां मंगां, कोई विदेशां दे वीजे दियां मंगां, कोई देह रोगता कोई दुध पुत मंगदा, जिन्हां ते गुरु की बड़ी मेहर हो जाए वह भी सतगुरां दे कोलों नाम की दात मंगते ने, नाम दियां बख्शिशां वह फिर झोली पवाउंदे ने। तो साध संगत जी ऐसी कृपा ऐसी मेहर सच्चे पातशाह जी साडे गरीबां ते वी करन।
जो लड़ीवार रूप दे विच सतगुरां दे पावन पवित्र इतिहास की कथा आपां श्रवण करदे आं। ये सतगुरां दे प्रेम दे विच अपना मन रंग लैण दी एक विधि है, एक ढंग है, जुगती है। आपां पिछे सुनिया है कि किवें ਭੰਗਾਣੀ ਦਾ ਜੰਗ ਫਤਿਹ ਕਰਕੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਵਾਪਸ ਸ੍ਰੀ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਆਏ। ਕੱਲ ਪ੍ਰਸੰਗ ਆਇਆ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀਰਤਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਪੁੱਜੇ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਦਿੱਤੇ, ਸੋਢੀ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਨਿਹਾਲ ਕੀਤਾ, ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਆਏ। ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਿਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਗੁਰੂ ਦੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਤਸ਼ਾਹ ਹੈ, ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਕੀ ਮਰਯਾਦਾ ਕਿਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਨਿਭਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਆਓ ਬੜੇ ਪ੍ਰੇਮ ਦੇ ਨਾਲ ਅਗਲਾ ਪ੍ਰਸੰਗ ਸ਼੍ਰਵਣ ਕਰੀਏ। ਕੋਈ ਵੀ ਰਸਨਾ ਵਾਂਝੀ ਨਾ ਰਹੇ, ਸਰਬੱਤ ਮਾਈ ਭਾਈ ਆਓ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਵਾਈਏ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ। ਆਖੋ ਜੀ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਸਦ ਅਨੰਦਪੁਰ ਕਉ ਗਈ ਪਹੁੰਚੇ ਪ੍ਰਭ ਆਈ। ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਖਬਰ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਤਾਈ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਆ ਗਏ ਨੇ। ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕੀਰਤਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਮਾਰਗ ਤੇ ਪੈ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਪਹੁੰਚਣ ਵਾਲੇ ਹਨ। ਸੁਣ ਸੁਣ ਸਭ ਕੇ ਆਨੰਦ ਔਰ ਬੱਜ ਉੱਠੀ ਵਧਾਈ। ਇਹ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਜਿਵੇਂ ਸੁਣਿਆ ਸੰਗਤ ਨੇ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਆਉਂਦੇ ਪਏ ਨੇ ਤੇ ਵਧਾਈਆਂ ਵੱਜ ਪਈਆਂ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ੀਆਂ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਆਨੰਦ ਤੇ ਬੜਾ ਮੰਗਲ ਹੋਇਆ। ਕਰੀ ਮਾਰ ਜਨ ਸਭ ਗਰੀ ਛਿੜਕਾਓ ਬਿਸਾਲਾ। ਰਸਤਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛਿੜਕਾਓ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਘੱਟਾ ਨਾ ਉੱਡੇ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਆਉਣਾ, ਰਸਤਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛਿੜਕਾਓ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦਾ ਸਵਾਰਾ ਲਿਆਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨ ਆਪਣੇ ਗ੍ਰਹਿ ਵਿਖੇ ਪਵਾਉਣੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਤਿਆਰੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਰਸਤੇ ਸਾਫ਼ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਮਾਰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਲ ਤਰੌਂਕਣਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਨਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਮਰਯਾਦਾ ਜੀ ਬਣਾ ਲਈ ਹੈ ਕੋਲੋਂ ਹੀ ਮਨਮਾਤੀ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਜਦੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਸਰੂਪ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿਖੇ ਜਾਂ ਕਿਧਰੇ ਵੀ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਚਰਨ ਪਾਉਣੇ ਨੇ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜਲ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਤਰੌਂਕਦੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਮਰਯਾਦਾ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇਹ ਮਰਯਾਦਾ ਇੱਦਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮਾਰਗ ਤੋਂ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਲ ਤੌਂਕਿਆ ਜਾਵੇ, ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਇੱਕ ਗਲਾਸ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਗੱਲ ਬਣਨੀ, ਇੱਕ ਗਲਾਸ ਨਾਲ ਕੀ ਬਣਨ, ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਲ ਤੌਂਕ ਕੇ ਰਸਤਾ ਸਾਫ਼ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਕੋਈ ਰਸਤੇ 'ਚ ਗੰਦਗੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਘੱਟਾ ਮਿੱਟੀ ਨਾ ਉੱਡ ਕੇ ਪੈਂਦਾ ਹੋਵੇ। ਰਾਹ 'ਤੇ ਅਸਾਂ ਸਾਫ਼ ਹੀ ਨਾ ਕੀਤਾ, ਗਲਾਸ ਕੁ ਜਲ ਦਾ ਲੈ ਕੇ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਦੋ ਦੋ ਤੁਪਕੇ ਤੌਂਕੀ ਗਏ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਬਣੇਗਾ। ਇਹ ਵਹਿਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹ ਮਰਯਾਦਾ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਫਾਈ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਖਾਨਾ ਪੂਰਾ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਜੱਗ ਪਾਣੀ ਦਾ ਜਾਂ ਗੜਵਾ ਪਾਣੀ ਦਾ ਲੈ ਲਿਆ ਹੈ, ਉਹ ਜਾ ਲੱਗੇ ਅੱਗੇ ਤੌਂਕਦੇ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਇਹ ਤਾਂ ਖਾਨਾ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਅਸਲ ਮਰਯਾਦਾ ਇਹ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਮਾਰਗ ਤੋਂ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਲੰਘਣਾ ਉਹ 'ਤੇ ਘੱਟਾ ਨਾ ਉੱਡੇ, ਉਹ 'ਤੇ ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਗੰਦਗੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਰਸਤੇ ਨੂੰ ਧੋਤਾ ਜਾਵੇ, ਜੇ ਧੋਤਾ ਨਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਲ ਤੌਂਕ ਕੇ ਝਾੜੂ ਲਾ ਕੇ ਸਫਾਈ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ।
तो जो सतगुरु कलगीधर जी दे आउण दा सुनिया मिलिया तो संगतां ने जल त्रौंक के सारे रस्ते जिहड़े ने साफ कीते हन। मंगल नाना भांत के गुंदत गन माला, अनेकां भांत दियां सोहणियां सुंदर फुल्लां दियां माला गुंद लईआं हन। होत हजारन को अधिक पंचामृत रूरा, ते बहुत वड्डी मात्रा दे विच कड़ा प्रसाद दियां देगां सजियां, बहुत वड्डे वड्डे जिहड़े कड़ाहे हन उहनां दे विच साध संगत जी देगा तैयार होईयां खुले गप्पे वरताउण लई। नाम गुरु के देहरे नौबत बज तूरा, इस तरह सतगुरु कलगीधर पातशाह जी दे पवित्र अस्थाना विखे, क्योंकि उस वेले तक अजे किले नहीं उसारे गए सन, अजे कोई किला नहीं सीगा आनंदपुर साहब बनिया, वो हुण आ के सतगुरु जी बनाउणगे। तां जिते महाराज जी का निवास है उते संगत जी बार नगारे वजदे पए ने, छोटे नफीरियां धौंसे उची उची वजदे पए ने। निकसे नर समुदाय हुआ लेवन हित आगे, बहुत वड्डी गिणती विच संगतां बार आ के अगे आ के लैण वास्ते पहुंचियां ने। इस तरह संगत जी चाह है मन दे विच, तो संगतां हुण वी आपां देखदे आं कि जदों संगतां आनंदपुर साहिब जांदियां आपां होला महला सारा सिख जगत मना के हटिया है। साध संगत जी संगतां अजे भी आनंदपुर साहिब तो वापस आ रही ने, बेंत संगतां दर्शन करन जा भी रही ने, पर बड़ी ये मन नूं दुखदाई जी बात लगती है कि खालसे का साजना अस्थान होवे, खालसे का तख्त होवे, ते एडी वड्डी गिणती विच संगतां विदेशां तो उचेचे रूप विच संगत आउंदी होवे भी आनंदपुर साहिब जाणा होले महल्ले ते साध संगत जी वो जिहड़े रस्ते ने, वह जिहड़ियां सड़कां ने, वह जिहड़े मार्ग ने, उहनां वल कोई ध्यान ही ना दवे। आपां वेखदे आ ना हर साल ही होले महल्ले दा समां आ जांदा है ते सरकारां वल्लों ध्यान नहीं दिता जांदा, ओह तां चाहीदा रस्ते उचेचे रूप दे विच विशेष उपराले करके उहनां रस्तियां नूं जिहड़ा है वह चंगी तरह सजाउणा चाहीदा। जाण वाली संगत नूं वाकया पता लगे असीं आनंदपुर साहिब नूं चले हाँ, असीं खालसे दे तख्त ते चले हाँ, असीं खालसे दे जन्म स्थान ते चले हाँ। पर साध संगत जी बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना, जिवें जान बुझ के, एक तो हुंदा ना कोई सुत्ता हुंदा है, सुत्ते नूं जगाउणा बड़ा आसान है, पर एक घेस वट के पिया हुंदा है उहनूं नहीं जाग आउंदी, भावें मंजा मूधा मार दिओ, जिन्हें घेस वट्टी उहने की जागना। इस तरह सरकारां घेस वट के पै जांदियां है। ते साध संगत जी आ पिछले दिनी कार सेवा वाले महात्मा महापुरखां ने आखिर जिवें आपां कहिंदे ने भी अक के हार के जदों आस ही लै जावे, तां साध संगत जी संत बाबा सुच्चा सिंह जी, संत बाबा सतनाम सिंह जी जो आनंदपुर साहिब किला आनंदगढ़ साहिब वाले कार सेवा वाले महापुरख ने, जो इत्थे भी रामसर साहब जी दे अस्थाना की कार सेवा जिहड़े महात्मा करवा रहे ने, उन्होंने श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी और माणयोग सिंह साहब जी जथेदार जी और सारे जदों यतन कर लए ने ते सलाह करके अपने तौर पर साध संगत जी जिहड़े आनंदपुर साहब जी की सड़क है उस मार्ग तो संगतां ने लंघना है, अपने तौर पर अपने वल्लों खर्चा करके अपनी मशीनरी ला के उन्हूं बनाउणा शुरू किया। तो मन दे विच ए आस जी बजी कि शायद होनी शर्म आ जाएगी सरकार नूं, ते सरकार जाके कवे भी बाबा जी तुसीं रहण दिओ, ये तुहाडा काम नहीं है, ये साडी जिम्मेवारी है, क्योंकि टूल टैक्स असीं लैने आ, रोड टैक्स असीं लैने आ, पेट्रोल ते टैक्स असीं लैने आ, ये काम साडा है, साडी जिम्मेवारी है, असीं हुणे बना दिंदे। पर होया उल्टा, साध संगत जी उन्हां नूं भी रोकण दा यतन कीता, उन्हां नूं भी रोक दिता भी नहीं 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 तुसीं नहीं बना सकते, फिर तुसीं बना लो, कहिंदे असीं भी नहीं बनाउणी, असीं बनाउणी नहीं, तुहानूं बनाउण देणी नहीं। फिर ऐं लगदा भी संगतां दे नाल कोई दुश्मनी कढ़ी जा रही है, कोई वैर पुगाया जा रहा है,
संगतां नूं कोई जाण बुझ के परेशानी देण दा यतन हो रहा भी आनंदपुर साहब क्यों जांदे हो, ये बड़ी दुखदाई गल। चाहीदा यह है कि संगत जावे, रस्ते इन्ने सोहणे होण कि जांदिआं वाकिआ आनंद आवे कि आनंदां दी पुरी नूं चले आ, वाकिआ मन विच आवे खालसे दे सिरजना अस्थान ते जन्म अस्थान ते चले आ, तख्त श्री केसगढ़ साहब चले आ। पर परेशानी दे सबब इन्ने ज़्यादे ते जे कार सेवा वाले महात्मा आप अपने सिर जिम्मेवारी लैके भी चलो संगतां दा जिहड़ा है वह परेशानी का सबब ना कोई बने, संगतां दी सहूलत लई आप अगे लग के कार्ज करिए ते उन्हां नूं भी रोकिया जाणा तो हैरानी हुंदी है। धन गुरु गोबिंद सिंह साहब महाराज जी सच्चे पातशाह जी जिन्हां रावां तो महाराज जी आप लंघे, जिहड़े मार्ग ते आप दीआं सिख संगतां लगातार सैकड़े सालां तो दर्शन करन जांदियां, किते सतगुरु जी आप जी मेहर करो ते सच्चे पातशाह जी ये जिहड़े लोभी ते लालची केवल सत्ता दा जिन्हां नूं सिंघासन नज़र आउंदा है इन्हां नूं भी समत बख्शो, होर कुछ नहीं तां घट्टो घट्ट जिहड़े तख्त श्री केसगढ़ साहिब नूं जाण वाले मार्ग ने, गुरु घर नूं इतिहासक स्थानां नूं जाण वाले मार्ग ने भाई, इन्हां मार्गां नूं चंगे बना लईए आपां, संगतां दी परेशानी दूर हो जाए। तो इस तरह सतगुरु कलगीधर पातशाह जी आनंदपुर साहिब आए, संगतां ने मार्ग बड़े साफ किए, बड़े सोहने बनाए, सफाई की। अज सतगुरु कलगीधर जी आनंदपुर साहब आ रहे हन, ले ले रुचरिया कोर को दर्शन अनुरागे, बड़िया प्यारिया भेटावां लै लै के शरदा दे नाल प्रेम दे नाल सतगुरु जी दे दर्शना वास्ते जान लगे। देख दूर आगवन को दल संग बिसाला, जदो दूर तो सतगुरु जी दा आउना वेख्या कि महाराज जी दल बिडार घोड़े ते नीले ते असवार हो के आ रहे। बेसमत वदयो प्रताप बहु जन बड मह पाला, सतगुरु महाराज जी दे दर्शन पा के संगता निहाल हो रही जिवें कि बहुत वड्डा राजा बहुत वड्डा बादशाह, राजे बादशाह तां की ने सतगुरां दे अगे, को हर समान नहीं राजा, ए भूपत सब दिवस चार के झूठे करत दिवाजा, ऐसे प्यारे सतगुरु सच्चे पातशाह जी। बाजत आवत धुन बड़ी रणजीत नगारा, सतगुरां दे रणजीत नगारे दी धुन गूंजदी है आकाश विच, दूर दूर तक गूंजां पै गईयां, सतगुरु कलगीधर जी आ गए हन। तुपक तड़ा के छुटत है और हरख उदारा, बंदूकां दियां चलण दियां आवाजां आउंदियां दूर दूर तक, जितों जितों तक संगतां खड़ियां ने ते ओते ओते शरदा दे नाल प्रेम दे नाल नमस्कारां कर रहियां। पुर जन सगरे ताए कर जोरत जोग हाथा, जिवें सतगुरु जी आए तां नगर दे निवासी दौड़ दौड़ के अगे हो के लगे ने दर्शन करन ते मत्था टेकन। अभिवंदन को करत है दर्शत जगन्नाथा, बड़े प्रेम दे नाल सीस निभाउंदे ने ते दर्शन पा के अपने मन नूं गदगद करदे हन। कुशल प्रसन्न कर सबन सा चाले अगवाया, बहुत प्रेम दे नाल कुशल प्रश्न करके चढ़ती कला दे नाल एक दूजे दे नाल साथ संगत जी मेल मिलाप करदे होए, जिहड़े सिख सतगुरां दे नाल दूरों चल के आए आपो विच दी मिलदे एक दूजे ताई कुशल प्रश्न करदे ने, सतगुरु सारे सिखां दा हाल पुछदे ने। प्रवेशे गुरु आनंदपुर हेरत समुदाया, इस तरह सच्चे पातशाह जी आनंदपुर साहिब विच प्रवेश कीता ते सारी संगत दे नाल बड़ा ही लाड बड़ा ही प्रेम कर रहे। उतरे सतगुर प्रथम ही पद कमल पयाने, सतगुरु जी आप जदो घोड़े तो उतरे ने तां सार संगत जी अगे संगतां हड़ आया होया, संगतां किधरों किधरों आ रही ने पता ही कुछ नहीं लगता, बड़ी भाड़ी भीड़ है। नामम गुरु के दे हो रे अबे बंधन ठाने, ए तो चल के महाराज जी नामे पातशाह
धन श्री गुरु तेग बहादुर साहब जी का जो पावन पवित्र अस्थान है जो सीस गंज साहब है जिते महाराज जी के सीस का संस्कार होया है इत पहुँच के पहला नमस्कार किए करी प्रदर्शना चतुर फिर अरदास कराई इत फिर चार प्रदक्षणा करके अरदास बेनती की है गुरु तेग बहादुर साहब जी के चरणा विच पंचामृत आयो अधिक गुर दया वरताई बहुत देगा कड़ा प्रसादियां आईया महाराज जी ने देगा वरताउन दे हुकम कीते ते कड़ा प्रसाद वरतिया पुन प्रविशे निज सदन मह तार शास्त्र उतारे फिर सतगुरु जी संगतां नूं मिलके ते कुछ आराम करन वास्ते अपने महलां दे विच उतारा कीता है जाके महाराज जी फिर आराम लगे हन करन कंचन केर पलंग पर बैठे सुख सारे सोहणे सुंदर पलंगे दे उते सुखदायक सतगुरु सुखां दा मूल सतगुरु विराजमान होए महल आए चरनी लगे दोनों तिस काला सतगुरां दे महल धन धन माता अजीत कौर जी माता सुंदर कौर जी दोवें आके गुरु चरणां दे विच मत्था टेकिया कर दर्शन को हरख और कह बिना बिसाला दर्शन करके मन दे विच प्रसन्न होके बेनती कीती है प्रभ जी पूरब करम शुभ जिसने फल देना हे सच्चे पातशाह जी पूरबले जन्मां दे कोई शुभ कार्य कोई शुभ कम जिन्हां ने ये फल सानू बख्शिश कीता जिदा करके वड्डे भाग जाग पए हन आप संग संजोग पा जग साहिब पीना आप जी दे नाल साडा संजोग बनिया ते आप जी दी महान कृपा दे नाल क्योंकि तुसा तरस कीता ते अपने चरणा च थां दे दित्ती कुशल प्रश्न सत गुरु कर धीरज तब दैके इस तरह कुशल प्रश्न करके धीरज दे के अपने महलां नूं ਸਾਡੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮਾਤਾ ਜੀਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਲਗੀ ਧਰ ਜੀ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰੀ ਕੋ ਮਿਲੇ ਬੰਦਨ ਪਗ ਕਹਿ ਕਹਿ ਧੰਨ ਧੰਨ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰ ਕੌਰ ਜੀ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਨੇ ਤੇ ਚਰਨਾ ਕਮਲਾ ਤੇ ਬੰਦਨਾ ਨਮਸਕਾਰ ਕੀਤੀ ਧੰਨ ਥਾਤੀ ਕੋ ਵਾਰ ਕਰ ਸੁੰਗਤ ਬੜ ਪਾਲਾ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਲਾਲ ਜੀ ਨੂੰ ਬੜੇ ਪ੍ਰੇਮ ਨਾਲ ਮਿਲਣਾ ਕੀਤਾ ਗਲ ਨਾ ਲਾਇਆ ਮੱਥਾ ਚੁੰਮਿਆ ਦੇਖ पुत्र के बदन को और आनंद बिसाला अपने प्यारे पुत्र दे चेहरे वल वेख के हिरदे विच बड़ा आनंद वधिया आशिक दे बहु माधुरी हो सतवंते और बड़िया ही प्यारियां मिठिया असीसा धन माता गुजर कौर जी ने अपने सोले लाल नूं दित्तियां वधो प्रताप की कीर्ति सागर पर अंते मानो के सात संगत जी महान सतगुरु जी की कीर्ति जिहड़ी है ना वो इस तरह है कि जिवें को नदियां जाके सागर विच मिलदियां सतगुरु जी तो अथा सागर ने गुणा दे भंडार हन पुन सत गुर शुभ सदन मह प्रवेशे थिर होए इस तरह सतगुरु जी अपने ग्रह विखे आए प्रवेश होए खान पान कर स्वाद जत ठहरे सब कोए तो सच्चे पातशाह जी छक छका के भोजन प्रसादा जल पान कुछ समा आराम करन उपरंत थिरे सिंघासन श्री प्रभु पौन लगे ओ दीवाना फिर सिंघासन सजिया दीवान दे विच जाके सच्चे पातशाह जी विराजमान होए सोभट शस्त्र के सहत गण बैठे तह आना सूरमे बहादुर जो दे शस्त्र धारी सतगुरां दे नाल नाल आण के सजे ने दीवान दे अंदर देश विदेशन संगता बहु चल कर आई दूर दूर तो देश विदेश तो बहुत संगता जथियां दे जथे चल के आए हुए ने सुन सुन गुर आगमन को ठहरी समुदाई सतगुरां दा आउणा महाराज जी दा आगमन सुन के बड़े खुश ने बड़े प्रसन्न हन सो सब ही हित दर्श के उमड़ी सारी इस तरह बहुत वड्डी गिणती विच संगतां एकदम ही दर्शन करन आ गईयां क्योंकि पहले ही आईयां संगतां हाजर ने
तो जो गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी ने दीवान सजाया ता हजारां दी गिनती विच संगत उमड़ पई। ले ले अनेक आकार का चल पहुंच अगारी। हर कोई अपने मन दी मुराद पूरी करन लई जो जो कोई भेटा लियाया है वो सतगुरां दे चरणां दे विच रख के अरदास बेनती करन वास्ते आन हाजर होया। अधिक पीर चाहो देश पाई नह प्राप्त बारी। इस तरह बहुत ज्यादा भीड़ सात संगत जी प्राप्त होई पहुंच गई है ते लम्मियां लम्मियां कतारां लग गईयां लैणां लग गईयां दर्शन करन वालियां दियां। कर जोर है सिर धर धर है इक है बलिहारी। हाथ जोड़दे ने ते नमस्कारां करदे ने कुरबान कुरबान बलिहार बलिहार जांदे ने पूरे गुरु तों। अंबर पशमंबर काने पाटंबर नाना। इस तरह बहुत तरह दे जेड़े साध संगत जी बस्तर ने अंबर पशमंबर कने पटंबर नाना जेड़े साध संगत जी एक ता पशमीने दे ते रेशम दे ते इसे तरह साध संगत जी अड अड प्रकार दे होर सुंदर सोहने कपड़े बस्तर थाना दे थान कई तैयार करवा के चोले लियांदे ने सतगुरां वास्ते। सैफ सरोही शकत खार गनबान कमाना। सोहणियां सुंदर कोई तेगा कोई सैफ कोई सरोही तलवार लियाया है कोई कमान लियाया है कोई तीर लियाया है। स्वर्ण के भूखण रुचर बिच जरे जराऊ। सोने दे गहने जिन्हां दे विच सोने कीमती नग जड़े हुए ने अड अड तरह दे हीरे मोती। सतगुर हित पहराए बे आने समदाऊ। सच्चे पातशाह जी नूं पहनाउण वास्ते संगतां ने लियांदे चार नाल भेटा करदे कहिंदे महाराज जी कृपा करके इन्हां नूं अंगीकार कर लवो। अगर मेवरो करत है सब हैन अरदासे। मेवड़े गुरु के सिख अगे खड़े सारियां संगतां दियां वारी वारी अरदासां करी जांदे ने। कमल बेलोचन चपल ते देखत निज दासे। सच्चे पातशाह अपने कमल नेत्रां दे नाल संगतां वल देखदे ने कृपा दी दृष्टि पाउंदे ने सारियां दे मन नूं अंदरों हरिया भरिया कर देंदे दुख दलिद्र कलेश नाश हो जांदे सबना दे अंदर दी विशा वाशना शांत हो जांदी ते अंदर नाम रस दियां छैबरां लग जांदियां। एक कहै मुख कामना एक उर मह धारै। कई अपने मन दियां कामना अरदास करके सामने रखदे ने ते कई पुकार के कहिंदे महाराज तुसां साडे मन दियां मुरादां पूरियां कर दित्तियां। कट कट के मालिक प्रभु सगरी निरतारै। इस तरह कट कट दे मालिक सतगुरु सच्चे पातशाह सारियां दे मन दियां भावना पूरियां करन वाले। पुरवह करत संभारना नर लाखां केरी। लखां हजारां नहीं लखां लखां लोकां दी मन दी बुझ दे उन्हां दे हिरदे नूं जाण दे ते सारयां दे मन दियां मुरादां पूरियां कर दे। विण बोलियां सब किश जाणदा किस आगे कीचै अरदास। सारा कुछ तां सतगुरु जाणदे ने कहण दी वी लोड़ नहीं पैंदी। गुरु तां बिना आखियां ही बुझ लैंदा गुरु ते ओह वी बुझ लैंदा जो असीं अपने मन च दबाई बैठे हाँ। सतगुरु अंतरजामी है। इस तरह सात संगत जी सारियां दे मन दियां पूरियां कर दे आसा मुरादा। लगे ओ अंबार अकोर को गण मोल अकेरी। बड़ा भारी ढेर लग जांदा बड़ा वड्डा अंबार लग जांदा जिहड़ियां पिटावां संगत लियाउंदी है। भायो दरब गुर अगर बहो आजुद अर चीरां। बहुत सारे शस्त्र बहुत सारे बस्त्र बहुत सारी माया ते होर भी अनेकां चीजां दे ढेर लग गए। तार तार एक टक दरस ते चाहो देश बाहो पीरां। इस तरह चार चुबेरे संगतां दी वड्डी भीड़ जुड़ गई ते एक टक सारियां अखां धन गुरु गोबिंद सिंह साहब जी नूं तकदियां पईयां। तरुण अवस्था तन दिपहै सुंदरता तारै। इस तरह तरुण अवस्था जवानी दी अवस्था है। महाराज जी ने पंगाणी दा जंग फतेह कीता है। आप जी दी बहादरी दियां पहलां बातां ही लोक करदे सुणदे सन हुण तां वेख लिया है
हुण तां अजमा लिया है, हुण तां सारिआं नूं भली प्रकार यकीन हो गया। को कवि उपमा कह सकहै नह पावत पार। सतगुरु जी की उपमा गुरु की वडियाई किड्डी क वड्डी है कोई कह नहीं सकदा, कोई सतगुरां की वडियाई का पारावार पा नहीं सकदा। कि हे धन धन सतगुरु श्री गुरु गोबिंद सिंह साहब महाराज जी, आप जी की उपमा आप जी की वडियाई किड्डी वड्डी है कोई की जानेगा। इस प्रकार श्री नानक को तन दसम सिखन मन जाना। सिखा ने सारिया ने मन दे विच भली प्रकार जानिया। धन धन श्री गुरु नानक देव महाराज सच्चे पातशाह जी का दसवां जामा है। ये सिखी दी बिल्कुल पहली शर्त है। जिन्हें धन गुरु नानक देव जी तो लैके गुरु गोबिंद सिंह जी तक दसां पातशाहियां नू एक जोत जानना है वह सिख। तो जे कोई गुरु नानक नू ते गुरु गोबिंद सिंह जी नू अड अड जानेगा, दसां पातशाहियां नू अड अड समझेगा, वह सिख नहीं हो सकता। ये पहली शर्त ही यह है कि दसां पातशाहियां नू एक रूप जानना। तो जिहड़ा दसां पातशाहियां च फर्क करेगा वह सिख नहीं है, कदाचित भी सिख नहीं है। सो संगत जी, जिवें एक ही मनुख होवे ते अड अड कपड़े पहन लैंदा है, कि सवेरे अमृत वेले दे नाल कोई मनुख जागया है ते वह कुछ समा भजन बंदगी सिमरन विच बैठा है, फिर उहने कहा मैं सैर करके आवां, ट्रैक सूट पा लिया भी मैं सैर करन चलिया, सैर करके आया, तैयार होया, अपने काम की वर्दी पाई ते अपने काम ते चला गया। तकाला नूं आण के उन्हें अपने घर वाले बस्तर पा लए ने, रात नूं नाइट सूट पहन लिया, बंदा तां एक ही है, उन्हें कपड़े अड अड पाए ने। एवें ही गुरु नानक दी जोत एक है। जामे जामे दा मतलब हुंदा कपड़ा। धन गुरु नानक देव महाराज जी जोत एक है, जामे दस ने। जोत ओहा जुगत साए सह काया फेर पलटी है। काया ही पलटी है, काया ही बदली है, जोत एक है, जोत नहीं बदली। कई बार अनभोल भुलेखे विच ही कह दिंदे आ गुरु नानक दी पंजवीं जोत। नहीं भाई, कहना चाहीदा गुरु नानक जोत दा पंजवां जामा। शरीर पंजवां है, गुरु दी जोत तां ओही है, कोई अंतर नहीं है। इसलिए सिख की जानदे ने जिहड़े श्रद्धा वाले ने, उह कहिंदे गुरु नानक दी जोत ओहो ही है, ये जामा गुरु नानक ने दसवां धारिया होया। प्रजा लखें राजा महा पालें बिद नाना। आनंदपुर के लोग जेड़े ने प्रजा रूप दे विच भी अपने राजे दे रूप विच वेंदे ने, खुश हुंदे ने, ते कहिंदे ने असी किन्ने वड्डे भागां वाले आं कि सानू धन गुरु गोबिंद सिंह साहिब महाराज जी वर्गा राजा मिलिया। धन गुरु गोबिंद सिंह साहब महाराज ऐसा राजा मिलिया जिहड़ा किसी को जजिया नहीं लैंदा, जिहड़ा किसी नूं साध संगत जी किसी तरह जुल्म का शिकार नहीं बनाउंदा, हर तरह के जुल्म तो बचाउण वाले ने, जिहड़े आप अपने घरों दातां बख्श के निवाजन वाले हन। संध्या लग थिर सभा मह दर्शन को दीना। इस तरह दोपहर तो लैके संध्या तक सतगुरु जी ने दर्शन दिते दीवान विच सज के। पूरी कामना सवन की दुखदार दहीना। सारियां दे मन दियां सारियां कामनावां पूरियां, सिक्कां दे दुख दलिद्र कलेश सब नाश कीते। रोगी का प्रभ खंड हो रोग, दुखिए का मिटाव हो प्रभ सोग। ऐसे ने सतगुरु। वो केड़ी दात है जिहड़ी गुरु दे घरों मिलदी नहीं। फर्क इन्ना रह जांदा भी सानू मंगना नहीं आउंदा। जे मंगण दी जाच आ जावे ते कोई चीज़ ऐसी है ही नहीं जिहड़ी ना मिलदी होवे। साचे साहिबा क्या ना ही घर तेरा, घर तां तेरा है, सब किछ है, जिस देहे सो पावे। हर एक दात है, मुक्त भी है भुगत भी है। संसार दियां सारियां वस्तुआं भी ने ते निरंकारी दातां नाम दियां दातां भी ने, सारा कुछ ही है। संगत जी, जिवें अवस्था हुंदी है ना, छोटा बच्चा खड़ौने मंगदा है, थोड़ा जिहा वड्डा हो जाए
उहदे मन दा जिहड़ा है ख्याल बदल जांदा है, सियाणा हो जाए कुछ होर चीज़ां, बजुर्ग हो जांदा उहदियां लोड़ां बदल गईयां। एवें असीं मन करके भी हौली हौली परोड़ हुंदे आ ना, तां कदे कदे असीं बंदे दे मन 'च इहो ही भुख हुंदी आ वी माया माया माया, बंदा इहो ही मंगदा रहिंदा। ते कई वारा फिर थोड़ा जिहा जदों मन परोड़ हो जांदा, माया मंगदा मंगदा इहनूं समझ आ जांदी है, नहीं नहीं कल्ली माया नहीं, महाराज नाल कृपा करके अंदर दी शांति भी, अंदर दा सुख भी। तो फिर हौली हौली कहिंदा है महाराज जी मैनूं नाम भी दिओ, फिर इस अवस्था ते भी आ जांदा है विण तो दो होर जे मंगणा सिर दुखां कै दुख, देह नाम संतोखिया उतरै मन की भुख। अवस्था बदलदी रहिंदी है सदा। सिंह पावर उठ कर चले सब बंधन ठाने, फिर सतगुरु जी उठे ते मुख दरवाजे राही बाहर नूं आए, सारियां संगतां लगियां मत्ता टेकन उठ के। प्रवेश सुंदर सदन मह सतगुर गुण खाने, सतगुरु जी अपने सुंदर महिलां विच जा प्रवेश होए। बिलकुल एदां ही है जिवें सतगुरु महाराज जी का सवारा जदों साध संगत जी सुखासन अस्ताना नूं अपने निज अस्ताना नूं चाले पाउंदा है ना, ते आपां उठ उठ के नमस्कारां करदे आं, पिछे चलदे आं, नाल शब्द पढ़दे जांदे आं, जिथै जाए बहै मेरा सतगुरु सो थान सुहावा राम राजे। इसे तरह बिल्कुल संगतां चा करदियां दोहरा सुध पसरी गुर ग्राम मह गुर आनंदपुर आए। आस पास दे सारे इलाकियां विच, पिंडां विच, शहरां विच, दूर दुरिंडे मालवे विच, दुआबे विच, माझे विच खबर पहुंचन लगी के धन गुरु गोबिंद सिंह जी आनंदपुर साहब वापस आ गए हन। शतरन के चिंता भदे सिखन सुन सुख पाए, ये खबर जिन्हां सिखां ने सुनी वह तो खुश हो गए, ते जेड़े दुष्टां ने वैरियां ने सुनी वह बड़े दुखी हो गए, बड़े परेशान हो गए। सवैया आन बसे कहलूर सो देश अशेष, सतगुरु कलगीधर पातशाह जी जदों वापस आ के ना, आन बसे कहलूर सो देश अशेष जहां सुखरूर बिसाला, जिते महाराज जी सुख माण दे गए सन आनंदपुर साहब जी तो वापस आ के कहलूर दे इलाके दे विच बैठ गए, आन आनंदपुर साहब वासा कीता। सत्रों की सरता बार कूल सो नीर गहीर सदा जिस चाला, जिते सतलुज दरिया दी बहुत सुंदर धारा वगदी है, सत्र दी सरता बरकूल कूल कहिंदे किनारे नूं, सो नीर गहीर सदा जिस चाला, जिते बड़ा गंभीर बड़ा जल चलदा रहिंदा सदा सारा साल। शैल उतंग दिशा दूसरी कर बेहित सैल महाशब वाला, जेड़े सैल उतंग दिशा दूसरी जेड़ा पर्वत है ना वो दूजे पासे वाले, एक पासे ता है सतलुज दरिया ते दूजे पासे वाल उच्चा पर्वत है, ते केड़ा पर्वत है उच्चा, सात संगत जी नूं नैणा देवी दा टिल्ला कहिंदे हन। चंड प्रचंड को नैन सथंडल दीन अखंडल को सुरसाला, जिते सा संगत जी नैणा देवी दा बनिया होया है अस्थान, ते जी दे बाबत अगे जाके कवि जी भी ये सा संगत जी सारी वार्ता दसनगे के किवें एक नैणे नाम दे जट ने ये अस्थान प्रगट कीता ते उहदे नां तों नैणा करके मशहूर होया, तो फिर नैणा देवी का टिल्ला बन गया। ये साखी ये जुड़ी हुई है कि शिवजी जदों सती नूं लै के, सती ने मार दित्ती सी छाल जग दे हवन कुंड दे विच, ते उहदी सड़दी हुई देह नूं चुक के तांडव करदे हुए दौड़े, तो अड अड थावां ते कहिंदे ने उहदे अंग डिगे, जिवें जलंधर दे विच है ना देवी तालाब मंदिर, तो वह कहिंदे ने कि देवी दे एक अस्तन इत्थे डिगा, तो एवें कहा जांदा नैणा देवी भी के ते देवी दे नेत्र
नैन डिगे, पर जो नैनीताल जाओ नैनीताल वालियां नूं पुछो वह भी यही कहानी सुनाउणगे। वह कहिंदे ने देवी दे सती दे नेत्र इत्थे डिगे। तो आपो विच दी ये दोवें गल्लां कंट्राडिक्ट कर दियां, एक दूजे नूं कट दियां। तो साध संगत जी ये दो रायां ने, एक तां यह है कि नैणे नाम दे जट ने यह अरतान प्रगट किया, तो दूजी ये है कि देवी सती दे एते नेत्र डिगे करके उहदा नाम नैणा देवी हो गया। कीरत कौ बिस्तीरत हैंगन सैल पति सब जीत लए। आस पास ते पहाड़ां दे विच कीर्ति फैल गई कि सारे पहाड़ां दे राजे सतगुरु जी ने जित लए ने, उन्हां नूं हरा दिता है। लोक बसावत है पुर आनंद दान को देत है मान कए। और आनंदपुर साहब बहुत लोकां नूं वसाया, आनंदपुर साहब नूं बहुत वड्डा कीता, विशालता बख्शी है। ते केवल वसाया ही नहीं, आनंद दिता, सुख दिता, चढ़दी कला दित्ती। जो गुणवंत उचारत है जस बांशत सो तन लेत पाए। जेड़े गुणवंत सतगुरां दे कोल आउंदे, गुणवान व्यक्ति, वह बचन करदे, सतगुरां दा आशीर्वाद लैंदे, कई कविता रच के लियाउंदे। जेड़े कवि ने वह अपनी कविता सतगुरां दे ताई पेश करदे, सुनाउंदे, सतगुरु जी नूं प्रसन्न करके इनाम भी पाउंदे। दूर ते आवत छंद सुनावत पावत दरब दरिद्र हाए। दूर दूर तो चल के आउंदे ते सतगुरु जी नूं छंद सुनाउंदे, कविता सुनाउंदे, फिर अपनी दरिद्र जो गरीबी है ये दूर कर लेंदे धन प्राप्त करके। पीर अनेक कणीपुर आनंद आन दुकान करे व्यवहारा। बड़ी भारी भीड़ फिर जुड़ जाती, अणगिणत अणगिणत बड़ी वड्डी भीड़ साध संगत जी जुड़ जाती, ते इत्थे खलोण दा भी थां ना लभदा। लंबिया लंबिया कतारां विच संगत लग के मत्था टेकदी, कई कई घंटियां बद्धी उड़ीक करनी पैंदी सतगुरु कलगीधर जी दे दर्शन करन लई। अंबर ले पशमंबर को गण ब्रिंद पटंबर केर अंबारा। कोई तां साध संगत जी पटंबर जिहड़े पट ते कोई पशमीने इत्यादिक दे, इसे प्रकार वधिया वधिया कीमती वस्त्र लै करके संगतां दर्शन करन आउनियां। बैठ सराफ सुथा तन लै रजतन गण कंचन कीन वपारा। बाजार भी लगे बड़े सोहणे, ते उते तरह तरह दीआं चीज़ां विक रहीआं ने, बहुत सारे जिहड़े वपारी ने सोना चांदी, कई हीरियां दे वपारी भी बैठे, जौहरी भी सुनियार बैठे, कपड़िया दियां दुकानां बड़ियां लग गईयां, अड अड तरह के हर भांत के सौदे हर भांत के व्यापारी लैके बैठे हन। भूखण ब्रिंद तरे तन मैं पहरे बर सीर बस्यो पुर सारा। अनेक प्रकार के विभूखण गहने इत्यादिक पहनाए, सतगुरु जी के चरणा च लिया के भेटा कर दे गुरु कैसे गुरु कियां संगतां, ते सतगुरु जी दे चरणा विच बेनतियां कर दे, शुकराना कर दे। श्री प्रभ नीत विचार रिदे मह कीन किला चिन वावन को। सतगुरु जी ने ये जो कारनामा कीता सी ना, वड्डा पंगाणी दी जंग जितण दा और चिड़ियां कोलो बाज तड़वाउण दा, सिख संगतां दे विच बड़ा भारी उत्साह नवें सिरों भर गया, बड़ी चढ़दी कला हो गई, और हर किसी का मन सतगुरु जी चरणा तो बलिहार जा रहा है, कुरबान जा रहा है। तो हे सतगुरु जी, गरीब निवाज जी, आप जी ने बड़ी कृपा की है, तो नित नित आप जी की जो वड्याई वो वधदी पई है। तो हुण महाराज ने विचार किए कि आनंदपुर साहब के उत्ते भी हमले होणगे, ये जंगा आरंभ होईयां ने, खत्म नहीं होईयां, अजे तो बहुत जंगा होनियां ने। आनंदपुर की रखिया लई किले बनाने चाहिए ने, तो पंज किले महाराज जी ने बनवाए ने वारी वारी करके। तो किले बनवाउण दा महाराज जी ने मन दे विच ख्याल लियांदा। मोरचे ब्रिंद रखे हथ वे कहो
आवत शतरन कावन को। निके निके बहुत सारे गढ़, निकिया निकिया बहुत सारिया चौंकिया मोर्चे अड अड बनाए ने, जितों के महाराज जी वेखते ने वैरी किधरों आ सकता है, केड़े केड़े रस्ते ने दुश्मन दे आउन दे, उन्हां रस्तियां दे विच राह दे विच चौंकिया बना लईयां, उन्हां रस्तियां दे विच छोटे छोटे महाराज जी ने जो दुश्मन की फौज नूं रोकण वास्ते मोर्चे वह तैयार करवाए थावां थावां ते। कोट महान दृढ़ पाहण को कर बीच पले लरवावन को। ऐसे सुंदर किले बनाइए जिन्हां किलिया दे विच बैठ के गुरु के सिख जालम दे नाल दुष्ट दे नाल लोहा लै सकन, तां वड्डे वड्डे पत्थर मंगवाउणे शुरू कर दिते, ते संगतां दे विच एडी श्रद्धा एडा प्रेम के उत्साह बड़ा ज़्यादा। गुरु के सिख अपने सिरां ते चुक चुक के पत्थर पहाड़ियां दे उत्ते लै लै के आउंदे। सिंह सुपौर रचियो उच ठौरा है चौर विशाल सुहावन को। इस तरह महाराज जी आप कोल खलो के सेवा करवा रहे, सतगुरां दे सीस ते सुंदर चौर ढुलदा पिया है, महाराज जी दे नाल गुरु के प्यारे सिख सेवा कर रहे ने, सतगुरु जी कोल खलो के दसदे ने भी ये कार्य किवें करना है, ते आप उत्साह भी बख्शिश करदे ने, शाबाश दिंदे ने। वीर फिरै बड बाहन को बल बाहन ब्रिंद तुरंग तबेले। इस तरह बड़े बड़े बलवान लमियां बाहां वाले मजबूत भुजावां वाले गुरु के सिख सेवक ते तबेले साध संगत जी घोड़े बड़े ज्यादे, सतगुरु जी दे सिख बड़े बड़े योधे सूरमे ते घोड़े भी बड़े तबेले भरे पए हन। अजोद सुंदर कौता कर तारत पौशिश सूखम अंगण मेले। इतरा महाराज जी सोहनिया सुंदर सूखम पोशाक आप पहन दे और अपने पहने हुए गुरु के सिक्कां नूं भी बख्शिश करिया कर दे। इस तरह महाराज जी सेवा करवा रहे, सिख संगतां दीआं मुरादां पूरीआं करदे शरदा पूरदे होए। जीन जरी बर जेब जगावगम सो पट आए ता राख सुहेले। सतगुरु जी दे कोल बड़े बड़े गुरु के सिख आउंदे ने ते महाराज जी एक पास्यों ते दातां वंडदे पए ने, संगतां भेटावां रखदीआं पईआं ने, उह भेटावां अगे शस्त्र भी घोड़े भी वस्त्र भी माया भी सचे पातशाह जी अगे वंडी जांदे ने। सैन बिरधावत संगर पावत बोलत है उत्साहन लेले। तो साध संगत जी इस प्रकार दे नाल ना सतगुरां दे दर ते जेड़ा जेड़ा भी आउंदा है उन्हां उन्हां नूं उन्हां दी इच्छा दे मुताबक, जे कोई कहिंदा जी मैनूं फौज विच भर्ती कर लो ते उन्हां दे मन दीआं वी महाराज जी ये जाण के ते जे उहदे मन दी रीझ है कि सच्चे पातशाह जी दे चरणां दे विच मैं सेवा निभाउणी है तां सतगुरु जी योग सेवा बख्श दे, जिहड़ा योग लगदा उहनूं फौज विच वी भर्ती कर लैंदे। इस तरह जिते जिते जिस जिस किसे दी सेवा दी लोड़ हुंदी उते उते उहनूं ला दिंदे। सोरठा बसे नार नार ब्रिंद लहेओ आनंद बिलंद सब। बसे नार नार ब्रिंद, बहुत नर नारियां दूरों दूरों लोग चल चल के आए ते वो वस गए। लहेओ आनंद बिलंद सब, सारिया ने बड़ा भारी आनंद बड़ी खुशी प्राप्त की आनंदपुर साहब वस के। दोहा कीन मुकंद श्री मुख ते इम लखियो तब। सतगुरु जी ने बचित्र नाटक दे विच एक दोहरा आख्या है, ओदी एते व्याख्या योग तरीके नल कवि जी ने सारी कीती है। कबित हेरत सवेर को अरूढ़त आखेर को। एथे साध संगत जी जो महाराज जी दा बचन है, युद्ध जीत आए जबै टिकै न तिन पुर पाओ, काह लूर मैं बाध्यो आन आनंदपुर गाव। तो साध संगत जी एते बाध्यो दा अर्थ रौनक देनी, ये वसदा तो आनंदपुर साहब पहला ही है, उन्हूं होर वधाया होर रौनक दिती नवें सिरों उन्हूं वधिया। तो इते बन्नण तो भाव किले उसार ने, बन्नण तो भाव
आनंदपुर साहब जी की मोर्चाबंदी करनी तो लिया है विद्वाना ने। इस तरह महाराज जी ने पंगाणी का जंग जित के वापस आ के किले उसारने आरंभ करवाए ने आनंदपुर साहब। साध संगत जी हुण अगे कवित दे विच कवि जी कहिंदे ने, हेरत सवेर को अरुड़त अखेर को। सवेर दे समय सवार हो के घोड़े ते महाराज जी शिकार नू चले जंगल वल। अनेक ले बडेर को अनेक बन गाही। इस तरह अपने नाल गुरु के सिक्का नू लै के शस्त्रधारी हो के घोड़े ते सवार हो के सतगुरु जी चल पै युद्ध अभ्यास। धुंध बजत बड़ी बंब को गजत। रणजीत नगारा वजदा जो चोटा पैंदियां रणजीत नगारे ते उची उची दूर दूर तक धुना सुनाई दिंदिया। उत्साह सो सजात सुन सूरमा उमा मही। बड़े उत्साह दे नाल साध संगत जी सूरमे सजदे बड़ियां खुशियां नाल चलदे। चीते आर बाज स्वान शिकरे ला संग घणे। बहुत सारे नाल बाज चीते स्वान कुत्ते शिकारी ते इसे तरह होर साज लै के सारे शिकार दे। मृग ससे कोल जान देन नहाता ही। बहुत सारे मृग ते बहुत सारे सहे अनेकां प्रकार दे होर जेड़े जीव उन्हां दा शिकार कीता पार उतारा कीता। दुजन की छातीदार सज्जन को मोदकार। वैरियां दी छाती नूं दल के ते जिहड़े मजलूम ने उन्हां दे मन दे विच भरोसा ते शरदा उत्साह पैदा करके। चोर ठग प्राण हार नीत निरबाही। चोरां ठगां नूं इस तरह महाराज जी ने हर प्रकार सजा दित्ती है। उन्हां नूं दित्ता है दुख जो कुछ उन्हां दे प्रति बनता है। साध संगत जी जैसा कोई होवेगा नूं फल मिलेगा, जैसी करनी वैसी भरनी। इस तरह चोरां नूं ठगां नूं महाराज जी ने ढूंढ ढूंढ के सजा दी, उन्होंने भजाया। क्योंकि जो संगत आउंदी सी ना दूरों दूरों दर्शन करन, ते ठग रस्तियां दे विच नवे तो नवियां काढ़ां काढ़ के संगतां नूं ठग दे ते लुट दे सी। चोर चोरियां करदे सी ते डाकू भी इसे तरह डाके मारदे सी घात ला के। तो जो संगतां नूं लगदा पता सतगुरु जी दे हजूर शिकायत हुंदी ਤਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹਨਾਂ ਚੋਰਾਂ ਨੂੰ ਠੱਗਾਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦਿੰਦੇ। ਸੋਹਣਾ ਭੀਮ ਚੰਦ ਗਣ ਸੈਲ ਕੋ ਨਰਿੰਦ ਮਹਾ। ਭੀਮ ਚੰਦ ਰਾਜੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਵਾਧਾ ਪ੍ਰਤਾਪ ਵੇਖਿਆ, ਉਹਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਭਾਰੀ ਸ਼ਰਮਿੰਦਗੀ ਹੈ, ਬੜਾ ਦੁੱਖ ਹੈ, ਬੜੀ ਤਕਲੀਫ ਹੈ। ਅੰਦਰੋਂ ਤੜਫਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਜੰਗ ਲੜ ਕੇ ਹਾਰ ਗਿਆ, ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਕਾਲਖ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ, ਸ਼ਰਮਿੰਦਗੀ ਹੈ। ਇਹ ਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਇਹ ਨੇਕ ਨੀਤ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕਿਲੇ 'ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਜੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਦਿਹਾੜੀ ਦਾ ਵੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਬੜੀ ਆਸਾਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਕਿਲੇ 'ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ। ਮਹਾਂਪ੍ਰਭੂ ਕੋ ਬਿਲੰਦ ਜਾਣ ਧਾਰੈ ਮੁਖ ਮਾਨ ਕਾ। ਇਹ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪ੍ਰਭੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਨੂੰ ਉਹਨੇ ਜਾਣ ਲਿਆ, ਪਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਅਜੇ ਇਹਨੇ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਸਮਝੌਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਜੰਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪੋ ਵਿੱਚ ਦੀ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਵਾਰਤਾਲਾਪ ਅਜੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹੋਈ। ਪ੍ਰਜਾ ਦੁੱਖ ਪਾਵੈ ਬਾਰ ਬਾਰ ਹੀ ਸੁਣਾਵੈ ਕੂਕ। ਕਹਿਓ ਸੁਣ ਕਹਿ ਭੂਪ ਕੀਨੋ ਦੇਸ਼ ਨਿਆਏ ਆਣ ਕਾ। ਜਿਹੜੀ ਰਾਜੇ ਦੀ ਪ੍ਰਜਾ ਹੈ ਉਹ ਰਾਜੇ ਦੀ ਪ੍ਰਜਾ ਹੁਣ ਰਾਜੇ ਤੋਂ ਵੀ ਦੁਖੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਤੜਫਦੀ ਹੈ, ਕਰੁੱਝਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਸਮਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੁੱਧ ਲੜਿਆ, ਉਹ ਘੁੰਮ ਘੁੰਮਾ ਕੇ ਭਾਰਤ ਪ੍ਰਜਾ 'ਤੇ ਪੈਣਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ। ਤਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੰਗ ਦੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਜਾ ਨੂੰ ਬੜਾ ਦੁੱਖ ਪਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਦੋਵਾਂ ਪਾਸਿਆਂ ਤੋਂ ਹੀ। ਅਤੇ ਉਹ ਪ੍ਰਜਾ ਉਹਨੂੰ ਵਾਰ ਵਾਰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਰਾਜਨ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੁਲਾਹ ਕਰੋ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਮਾਮਲਾ ਨਿਬੇੜ ਲਓ, ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਦੁਖੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਂ। ਰੇਦੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਸ਼ ਵਸ ਨਾ ਬਸਾਏ ਜਾਵ। ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਵਸ ਨਾ ਚੱਲਿਆ ਤੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਪਛਤਾ ਕੇ ਰਾਜਾ ਭੀਮ ਚੰਦ। ਬਾਲਕੋ ਵਿਚਾਰੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਔਰ ਭਾਉਣ ਕਾ। ਮਨ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਬਲ ਦੀ ਵਿਚਾਰ ਕਰਕੇ ਕਿ ਗੁਰੂ ਅੱਗੇ ਮੇਰਾ ਜ਼ੋਰ ਤਾਂ ਹੁਣ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ। ਫਤਿਹ ਸ਼ਾਹ ਸੰਗ ਜੰਗ ਕੀਨੋ ਅੰਗ ਭੰਗ। ਰਾਜੇ ਫਤਿਹ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ
ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੜਯੰਤਰ ਰਚਿਆ, ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਮਹਾਜ ਖੜਾ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਹਾਰ ਗਿਆ, ਪੱਲੇ ਕੁਝ ਨਾ ਪਿਆ, ਬਲਕਿ ਬੇਇਜ਼ਤੀ ਕਰਵਾ ਲਈ। ਪਟ ਆਵਣੀ ਸੁਰੰਗ ਰਣਕੀਨ ਥਲ ਤਿਆਉਣ ਕੋ, ਅਨੇਕਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਫੌਜ ਇਕੱਠੀ ਕੀਤੀ, ਬੜੇ ਸੂਰਮੇ ਮਰਵਾ ਲੈ, ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਰਾਜੇ ਹਰੀਚੰਦ ਵਰਗੇ ਮਰਵਾ ਲੈ, ਪਰ ਪੱਲੇ ਕੁਝ ਨਾ ਪਿਆ, ਕੁਝ ਨਾ ਬਣਿਆ। ਹੋਇਓ ਮਨ ਪੀਰ ਕੋ ਹਕਾਰਿਓ ਹੈ ਵਜ਼ੀਰ ਕਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਵਜ਼ੀਰ ਨੂੰ ਕੋਲ ਬੁਲਾ ਕੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮਨ ਦੀ ਪੀੜਾ ਆਖ ਕੇ, ਬਿਠਾਏ ਕਰ ਤੀਰ ਵੀਰ ਆਪਣੇ ਬੁਲਾਏ, ਔਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਬਿਠਾ ਕੇ ਨੇੜੇ ਬਿਠਾ ਕੇ ਸਾਰੀ ਵਾਰਤਾ ਸਾਂਝੀ ਕਰਕੇ, ਬੂਝਿਓ ਸਭ ਸੰਗ ਆਪ ਕਰੇ ਕੌਣ ਢੰਗ, ਆਪੋ ਵਿੱਚ ਵਿਚਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਦੱਸੋ ਹੁਣ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਕਿਵੇਂ ਬਣ ਆਵੇਗੀ ਗੁਰੂ ਨਾਲ, ਹੁਣ ਜੰਗ ਤਾਂ ਲੜਨ ਜੋਗੇ ਨਹੀਂ, ਲੜਕੇ ਵੇਖ ਲਿਆ। ਪ੍ਰਜਾ ਸੁਖ ਭੰਗ ਪਇਓ ਆਪਣੀ ਸਗਲ ਠੌਰ, ਪ੍ਰਜਾ ਵੀ ਦੁਖੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਦੁਖੀ ਹਾਂ, ਬੜੇ ਸ਼ਰਮਿੰਦੇ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਥਾਂ ਥਾਂ ਤੇ ਬੇਇਜ਼ਤੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਜੰਗ ਹੋਣਾ ਬਣੈ ਰਸ ਰੰਗ ਹੋਣਾ ਭਣੈ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਆਪੋ ਵਿੱਚ ਦੀ ਰਸ ਰੰਗ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਬਣ ਆਵੇ, ਤੇ ਜੰਗ ਕਰਨੀ ਹੁਣ ਬਣਦੀ ਨਹੀਂ, ਜੰਗ ਤੋਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਵੇਖ ਹੀ ਲਿਆ, ਹੁਣ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਕੁਛ ਮਾਉਣ ਹੋਣਾ ਬਣੈ ਨਿਤ ਮਾਚਤ ਅਧਿਕ ਰੌਰ, ਚੁੱਪ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਜਾਣਾ, ਜੇ ਚੁੱਪ ਕੀਤੇ ਰਹਿ ਤੇ ਗੁਰੂ ਕੀ ਫੌਜ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਆਣ ਚੜੀ ਤੇ ਫਿਰ ਮਗਰੋਂ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਇਸ ਲਈ ਮਾਮਲਾ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਨ ਪੱਤਨ ਲਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਕਹੋ ਕਹਾਂ ਕਰੈ ਜਿਉ ਕਲੇਸ਼ਨ ਕੋ ਹਰੈ, ਹਾਂ ਕਹੋ ਕਹਾਂ ਕਰੈ ਜਿਉ ਕਲੇਸ਼ਨ ਕੋ ਹਰੈ, ਅਬ ਕੀ ਕਰੀਏ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਕਲੇਸ਼ ਮੁੱਕ ਜਾਵੇ ਸਾਰਾ। ਕਹਾਂ ਲੱਗ ਡਰ ਹੈ ਸੋਡੀ ਬੰਸ ਸੀਸ ਮਾਰ, ਸੋਡੀ ਬੰਸ ਦੇ ਸਿਰਮੌਰ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੁਣ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਕਿਵੇਂ ਅੜਿਆ ਜਾਵੇ, ਆਪੋ ਵਿੱਚ ਦੀ ਹੁਣ ਸਲਾਹ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਵਜ਼ੀਰ ਕੋਲੋਂ ਰਾਜਾ ਸਲਾਹ ਮੰਗਦਾ ਹੈ, ਵਜ਼ੀਰ ਰਾਜੇ ਨੂੰ ਸਲਾਹ ਦੇਵੇਗਾ ਕਿ ਮੇਲ ਕਰ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਮੇਲ ਕਿਵੇਂ ਹੋਵੇਗਾ ਉਹ ਪ੍ਰਸੰਗ ਅੱਗੇ ਆਵੇਗਾ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਇਹ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਆ ਬਖਸ਼ਿੰਦੋ ਬਖਸ਼ ਲੈਣਾ, ਅਗਲਾ ਪ੍ਰਸੰਗ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਪ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਬਖਸ਼ਣਗੇ ਜੀ। ਸਮੇਂ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਹੈ, ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਖਿਮਾ, ਗੁਰੂ ਔਰ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਆ ਬਖਸ਼ਿੰਦੋ ਬਖਸ਼ ਲੈਣਾ ਜੀ। ਆਓ ਅਖੀਰਲੇ ਬਚਨਾਂ ਨੂੰ ਰਸਨਾ ਦੁਆਰਾ ਕਰੀਏ ਸਾਂਝੇ, ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਵਾਈਏ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਦਰ ਘਰ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰੀਏ ਜੀ। ਜੰਗ ਹੋਣਾ ਬਣੈ ਰਸ ਰੰਗ ਹੋਣਾ ਬਣੈ, ਕੁਛ ਮਾਉਣ ਹੋਣਾ ਬਣੈ ਨਿਤ ਮਾਚਤ ਅਧਿਕ ਰੌਰ, ਕਹੋ ਕਹਾਂ ਕਰੈ ਜਿਉ ਕਲੇਸ਼ਨ ਕੋ ਹਰੈ, ਅਬ ਕਹਾਂ ਲੱਗ ਡਰੈ ਹੇਰ ਸੋਡੀ ਬੰਸ ਸੀਸ ਮਾਰ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।